والأبلو والآخر والظاهر والباطن، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين مهدي أرواحنا العالمين لتراب مقدمه الفداء، ولعنة الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم إلى قيام يوم الدين. وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين: بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. صلاة صل على محمد وآل محمد. وقال الإمام الحسين عليه السلام: إني لم أخرج أشرا ولا بترا ولا مفسدا ولا ظالما، إنما خرجت لطلب إصلاح في أمة جدي رسول الله، أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي رسول الله وأبي علي بن أبي طالب. صلى الله عليه وسلم. جب امام حسین علیہ السلام مدینہ سے نکلے تو اپنا وصیت نامہ اپنے بھائی جناب محمد حنفیہ، کہ جنہیں محمد حنفیہ بھی کہا جاتا ہے تاریخ میں، محمد اکبر بھی کہا جاتا ہے اور محمد ابن علی بھی کہا جاتا ہے، ان کے سپرد کیا اور مدینہ سے نکلنے کے سبب کی جانب توجہ دائی. تو ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اکڑ، تکبر، فساد یا ظلم کے لیے مدینہ سے نہیں نکلا، میں صرف اور صرف اپنے جد رسول اللہ کی امت کی اصلاح کے لیے نکلا. میں چاہتا ہوں کہ امر بالمعروف کروں اور نہیں عن المنکر کروں، اپنے جد رسول اللہ اور اپنے والد علی ابن ابی طالب کی سیرت پر عمل کروں. اور اس وصیت نامے کے بارے میں ہمیشہ میں محرم اور سفر میں توجہ دلاتا ہوں، تاکہ امام حسین کا اگر ہدف کلیئر ہوگا تو آٹومیٹکلی ہمارا ویو بھی کلیئر ہو جائے گا، اور ہدف بھی ہمارا وہی ہونا چاہیے کہ جو امام حسین علیہ السلام کا تھا، اور عزاداری کا بھی ہدف وہی ہونا چاہیے کہ جو امام حسین علیہ السلام کا تھا. تو پہلا آپ کا ہدف تھا انما خرجت لطلب اصلاح فی امت جدی رسول اللہ، میں چاہتا ہوں میں صرف اور صرف اپنے جد رسول اللہ کی امت کی اصلاح کے لیے نکلا. اب اصلاح کا جو مفہوم ہے تو ذہن میں رہے، کوئی چھوٹا مفہوم نہیں ہے، یہ بہت ہی واسط ہے. اس میں کہیں اگر توحید میں گڑبڑ ہو رہی ہے وہاں بھی اصلاح ہے، نبوت میں ہے وہاں بھی اصلاح ہے، امامت میں ہے وہاں بھی اصلاح ہے. غرض یہ کہ عقیدے میں اگر کہیں پرابلم ہے وہاں اصلاح کی ضرورت ہے، عمل میں کہیں اصلاح گڑبڑ ہے وہاں اصلاح کی ضرورت ہے. تو ایک تو ہدف بلا شک عزاداری کا یہ ہونا چاہیے کہ جس سوسائٹی میں ہم ہیں، یعنی خصوصاً مومنین کے درمیان جو بھی پرابلمز ہیں، چاہے وہ عقیدتی ہوں چاہے وہ اخلاقی ہوں، وہ بقدر ضرورت ڈسکس ہونے چاہیے. نہ یہ کہ مجلس پوری کی پوری سیاسی ہو جائے، گو کہ سیاست بھی ضروری ہے، نہ یہ کہ پوری مجلس توزیع المسائل ہو جائے، گو کہ احکام بھی ضروری ہیں، نہ یہ کہ پوری مجلس درس اخلاق ہو جائے، گو کہ درس اخلاق بھی ضروری ہے. تو یہ بھی ذہن میں رہے کہ سب سے اہم ٹاپک جو ماہ محرم کا ہے اصلاح کے اعتبار سے، وہ عقیدتی ہے اور خصوصاً امامت کے حوالے سے ہے. کیونکہ چاہے جنگ جمل ہو، چاہے جنگ صفین ہو، چاہے نہروان ہو، چاہے کرواقع کربلا ہو، یہ امامت کے انکار کی وجہ سے ہے. اور چاہے آج ہم قتل ہو رہے ہوں تو یہ بھی اسی امامت کی نفرت اور بغض کی وجہ سے ہے. ہم اگر کسی سے قریب ہیں، یعنی آئمہ اثنا عشر علیہ السلام سے، تو کس کی وجہ سے قریب ہیں؟ وہ ہمارے امام ہیں بحکم خداوند تبارک و تعالیٰ. اور اگر کچھ لوگ ہمارے دشمن ہیں تو کس کی وجہ سے دشمن ہیں؟ اگر ہم نہ ہوتے شیعہ تو وہ ہمارے دشمن نہ ہوتے، وہ آپ کو نظر آ رہا ہے.
अभी आप दुनिया की पॉलिटिक्स देखें कि सारे अरब जो है कहां जा रहे हैं, यानी उनके दिल में गुंजाइश है कि उनके चंद असहाब को जो ना माने उनके साथ नहीं बैठ सकते। हाँ, जो रसूल को ना माने, जो कुरान के दुश्मन हो, जो मक्के के दुश्मन हो, जो मदीने के दुश्मन हो, जिनकी कुरान में खुल के मजम्मत है, उनके साथ पूरे अरब जा रहे हैं। और जो रविश रही अक्सर उलमा अहले सुन्नत की, ये कोई तौहीन की बात नहीं, वो हमेशा बादशाहों के साथ है। हमेशा बादशाहों के साथ रहे। हर फासिक और फाजिर और जानी और शराबी बादशाह को उन्होंने कहा इसकी दाद वाजिब है सबकी। ये एक वहां का स्कूल ऑफ थॉट रहा है। और ये ना समझे कि ये जाहिल मौलवी ऐसा काम करते हैं। ये इल्मे कलाम की उनकी तमाम कुतुब में लिखा है। पहले मैं भी ये समझता था कि शायद ये ऐसा कहा जाए तो गलत है। मिसाल के तौर पे अकायद नसफी की उनकी किताब है, वहां पर वाज इबारत है उनकी, ला यनअज़ल अल इमाम बिल फिस्क वल जौर, कि इमाम माजूल नहीं हो सकता, यानी उसको आप नहीं हटा सकते, किसकी वजह से, अगर वो फासिक है, वल जौर अगर वो जालिम है। उर्दू के तमाम हाशियों में, अरबी के तमाम हाशियों में ब्रैकेट में लिखते हैं फिस्क ए खुरूज मिन ताअतिल्लाह, फासिक से क्या मुराद है, वो जो अल्लाह की इताअत से खारिज हो जाए। जौर ए ज़ुल्म अला इबादिल्लाह, जो अल्लाह के बंदों पे जुल्म करे लेकिन आप उसकी मुखालफत नहीं कर सकते, हराम है। फरमाते हैं उसी की इजाजत से उड़ो, उसी की इजाजत से नमाज होगी जुमा, उसी की इजाजत से ईद का ऐलान होगा, उसके खिलाफ बोलना उठना हराम है। बनू अब्बास के लिए हराम था बनू उमैया के खिलाफ उठना, लेकिन जब बनू अब्बास पावर में आ गए तो वो औलुल अम्र हो गए। वो औलुल अम्र हो गए। तो ये खुद एक इसलाह का मौजू है। हमारे आमतौर पर जब तारीखी डिस्कशन किया जाए तो बाज दफा लोग घबरा जाते हैं, क्या कोई प्रॉब्लम हो जाएगा। तो हाँ, किसी के लिए गाली गलोच बुरे अल्फाज इस्तेमाल करना गलत है। जैसे कि पाकिस्तान में प्रेशर डेवलप किया जा रहा था, अगर आपके जहन में हो कि जी सबका एहतराम होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये प्रेशर डेवलप करने वाली चीज है। यानी अगर पूछा जाए कि यही कानून अगर इंडिया में आपके लिए बने कि गाय के साथ आपको गौ माता लगाना पड़ेगा और उसका पेशाब पीना पड़ेगा और राम के साथ भगवान लगाना होगा, और एक चीज आप जाके सर्च कर सकते हैं, उसको कहते हैं शिवलिंग, कोई इंडिया वाला आपको बेहतर समझा देगा, उस पर जाके आपको दूध भी डालना होगा, तो अगर ये वाला प्रेशर को डेवलप करेगा पाकिस्तान में, तो सवाल किया जाए उलमाए देवबंद और बरेलवी से कि अगर एनन यही कानून हिंदू आपके लिए लगा दें तो क्या करेंगे आप, और एनन अगर यही कानून कनाडा में आपके लिए, अमेरिका में लगा दिया जाए कि मिर्ज़ा गुलाम के साथ अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगाएंगे तो क्या किया जाएगा, करोगे हजरत गुलाम मिर्ज़ा लगाओगे या रेजिस्टेंस दिखाओगे। तो ये हर दीन और मजहब का अपना इख्तियार है, ये हर ज़मनी मौजू। तो बस पहला मौजू है इस्लाह उम्मत। बस याद रखें इस्लाह जो है वो ये नहीं है सिर्फ कि गुस्ल आ गया, वजू आ गया, तहारत हो गई, निजासत हो गई, पर्दा हो गया, दाढ़ी हो गई, ये भी इस्लाह है। इमाम हुसैन जिस इस्लाह के लिए उठे थे वो बहुत ही बड़े पैमाने की इस्लाह थी, और वहां इस्लाह से मुराद थी असलन दीन बर्बाद हो रहा था, तौहीद पे हमले हो रहे थे, अदल पे हमले हो रहे थे, नबुव्वत पे हमले हो रहे थे, इमामत पे हमले हो रहे थे। वहां मसला नमाज या रोजे का या हज का या जकात का या दाढ़ी का या पर्दे का नहीं था, क्योंकि सारी चीजें हमें, यह भी इस्लाम है। उरीद अन आमर बिल मारूफ, मैं चाहता हूं कि अमर बिल मारूफ करूं, व अनहा अनिल मुनकर, ये भी जरूरी चीज है जिस लेवल की भी हो। वासीर बसीरत जद्दी रसूलल्लाह व अबी अली इब्ने अबी तालिब, और मैं चाहता हूं कि अपने जद रसूलल्लाह, अब यहां पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बहुत वाज़ेह क्लियर कर दिया, मैं चाहता हूं कि अपने जद रसूल अल्लाह की सीरत पे अमर करूं और अपने बाबा को सहत। यही हमारा मुद्दा है। हम इताअत करते हैं अशरफुल अंबिया की, उनके बाद किसकी, मौला अमीरुल मोमिनीन की। आपने देखा होगा क्लिप चल रहा है था पाकिस्तान के मौलवी का,
कि शिया दिन में तीन दफा जो है वो खलीफा तो बिला फसल कह के जो है वो तौहीन करते हैं। ये ऐनन हिंदुओं वाली मेंटेलिटी है कि जो इंडिया में बाज लोगों ने कहा कि मुसलमान अजान में ला इलाहा कह के हमारे खुदाओं की तौहीन करते हैं। क्या कहने तो सवाल किया जाए कि तुम ये जो कानून बना रहे हो तुमको इंडिया में भुगतना पड़ जाएगा, क्योंकि वो भी इंस्पायर होंगे कि अगर इस्लाम पाकिस्तान में नाफिज हो रहा है तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान में जो इस्लाम नाफिज हो रहा है तो वही अगर हुकूक दीगर अधियान को हम देंगे यहाँ पर तो फिर फंस जाओगे। अब यहाँ पर उलमाए देवबंद और बरेलवी खामोश हैं, वो समझ रहे हैं मौजू सिर्फ पाकिस्तान की हद तक है, इनको नहीं मालूम कि ये साल या दो साल या छह महीने या दो साल या दस साल में बिलाखिर इंडिया तक आएगी नौबत। और हम बहुत सारे, मोदी तो कुछ भी नहीं है, माविया के मुकाबले में, यजीद के मुकाबले में मोदी तो कुछ भी नहीं है, बनू मैया के मुकाबले में, बनू अब्बास के मुकाबले में हम तो हजारों मोदियों को बर्दाश्त करते चले आए हैं। इनके गले में से पहला मोदी पड़ा है छोटे साइज का। क्या कहने को, किंग साइज नहीं है, बहुत स्मॉल साइज है। तो इनको सोचना चाहिए कि ये जो इधर उधर बातें कर रहे हैं कहीं ये बड़े पैमाने पर इंडिया या दीगर दुनिया के लिए आइडियल ना बन जाए। आप सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले, अलबत्ता ये जहन में रहे, ये जहन में रहे कि इस्लाम को अगर कुछ लोग नफरत की निगाह से देख रहे हैं तो वो इस वजह से देख रहे हैं या प्रोपेगंडा है इस्लाम के खिलाफ या इस्लाम का जलवा ही ऐसा है, इस्लाम का जलवा ही ऐसा है। अब वो हिंदू, यहां से अगर अदल इंसाफ से बात की जाए, वो हिंदू के जिन्होंने इस्लाम का जलवा देखा कभी मंगोलों की सूरत में, यानी मुगलों की सूरत में, ये मुगल उन्हीं मंगोलों की औलाद है, कभी इन मुगलों की सूरत में, कभी इस्लाम देखा अल्तुतमिश और रज़िया सुल्तान की सूरत में। अल्तुतमिश किसको हमारे आमतौर पर अल्तमश कहते हैं, जिसका सही प्रोनाउंसिएशन तो तुर्की है, दो तरह से अल्तुतमिश या अल्तुतमिश, कभी वो आ गए इस्तेमाल बन के। कभी इस्लाम देखा तो किसका देखा, महमूद गजनवी का, कि जो इसलिए बामियान के 75 और तकरीबन 100 मीटर वाले बुतों को मान ही तोड़ा। याद होगा जब वो तोड़े थे तालिबान ने, क्यों नहीं तोड़ा था उसको, उसने कहा इतनी शटरिंग करके ऊपर जाके गोले तो थे नहीं उस जमाने में, इतनी सीढ़ियां करके शटरिंग करके जाके तोड़ेंगे तो क्या गिरेगा नीचे, क्या गिरता, पत्थर। वो सोमनाथ जो का मंदिर जो है ना, परचम में तौहीद के लिए नहीं गया था बुलंद कर, वो दरो जवाहिर के लिए गया था। अब जिनका सोमनाथ का मंदिर टूटा है और वो देख रहे हैं कि सारा कत्ले आम जो है वो उन्होंने मचाया, अभी कुछ अरसे पहले तो खातून ने भी कह दिया कि तुम ही ने तो रसूल की बेटी को मारा, तुम लोगों ने, तुम ही लोगों ने रसूल के नवासों को मारा, तो क्या वहां पे आरएसएस गई थी, बात तो उसकी सही थी, क्या कहने लेकिन हम उसे सपोर्ट भी नहीं कर रहे। जुल्म चाहे ये करें चाहे वो करें वो गलत है। हम लोग बाज दफा बिल्कुल बैलेंस से आउट हो जाते हैं, जबकि हमको इताअत करनी चाहिए किसकी, रसूल अल्लाह और आइमा अलैहिस्सलाम की, कि वो हमसे क्या चाहते हैं। माह रमजान में बाज दफा हम देखते हैं, मैं तो खुल के मुखालफत करता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि बाज लोग जो है फौरन एजेंट बना देते हैं, आजकल तो एजेंट बनाना सबसे आसान चीज हो गई है, यानी जो हजरत मुख्तार की तौहीन करे वो पक्का मुसलमान, जो हजरत मुख्तार की तौहीन से रोके वो हो गया क्या MI6 का, जो हजरत आदम की इस्मत का इनकार करे वो पक्का मुसलमान हो गया, जो हजरत आदम का दिफा करे वो हो गया एजेंट। अगर ये एजेंट का मायार है तो आखिर सही है, रसूल अल्लाह के एजेंट है, सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले, नारे बहुत बैलेंस होना चाहिए। माह रमजान में बाज दफा हम देखते हैं कि जब कोई फलस्तीन का इशू होता है तो बाज दफा मुसलमान बाज चाहे शिया सुन्नी फोटो लगाते हैं तारीख में किसकी, हिटलर की, ये जायज है लगाना,
यानी सवाल किया जाए कि हिटलर ने जितने बच्चों को, मासूम बच्चों को, खवातीन को कत्ल किया, क्या रसूल अल्लाह मौला अमीरुल मोमिनीन से लेके इमाम ज़मान तक इस फेल से उसके खुश हैं? हम उस जालिम की, उस फासिख की, यानी क्योंकि हम यहूदियों के खिलाफ हैं तो हिटलर का साथ दें? ना, हमें उनसे डिस्कशन करना होगा। कतई नहीं, मुराद नहीं है कि चंगेज खान के तरफदार हो जाए, कतई नहीं मुराद नहीं है कि हिटलर के तरफदार हो जाए। सही शियत को समझना है, हक को बयान करना है, हक का साथ देना है, बातिल की मुखालफत करनी है, बातिल की मुखालफत में किसी और बातिल को अपना बाप नहीं बनाना है। उस बातिल की मुखालफत में किसी और बातिल की तारीफ करना खुद हराम था। साथ देना है सिर्फ हक का, मुखालफत करनी है सिर्फ बातिल। यही इस्लाह उम्मत है, यही अमर बिल मारूफ है, यही नहीं अनिल मुनकर है, यही सीरत रसूल अल्लाह है, यही सीरत मौला अमीरुल मोमिनीन है। सलावत पढ़ें पर मोहम्मद वाले। असल गुफ्तगु जो हमने अर्ज किया था कि इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की ज़ात मुतहर, तो आज बड़ी तेजी से उनके कुछ शजरे की जानिब तवज्जो दिलाएंगे जो आप सबके लिए बड़ा इंटरेस्टिंग होगा, और इसके ऊपर काफी हमने जस्तुजु भी की, दिक्कत भी की, और अल्लाह का शुक्र है कि सबसे पहले इस टॉपिक को कम से कम उर्दू दुनिया में तो हमने ही डिस्कस किया। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम वालिद की जानिब से तो उनका शजरा गिर गया है। अहले सुन्नत कहते हैं कि मेहंदी होंगे इमाम हसन की नस्ल से, वो भी बिल्कुल सही बात है। वो कैसे कि इमाम मोहम्मद बाकर इमाम हसन के भी, क्योंकि उनकी वालदा फातिमा बिनते हसन कौन है? हजरत फातिमा की बेटी। वालिद कौन है? अली इब्न हुसैन, इमाम हुसैन के बेटे। इमाम मोहम्मद बाकर से लेके इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये दोनों इमाम हसन के फर्जंद भी, इमाम हुसैन के फर्जंद। वो लोग कहते हैं कि मेहंदी यानी इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम उनकी जबान से कह रहे हैं कि वो फर्जंद है हसन के, तो कहा जाएगा ये वाली बात भी सही है, वाकई उनके वालिद का नाम हसन है। तो अब अगर मुराद है हसन अस्करी तो वाकई इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम, और अगर मुराद है इमाम हसन मुश्तबा तो वो वालदा की जानिब से इमाम हसन के भी फर्जंद है, इमाम हुसैन के भी फर्जंद है। और यहां से जो शजरा चलता है तो कहां तक पहुंचता है? मौला अली तक भी पहुंचता है और रसूल अल्लाह तक भी पहुंचता है। अब अगर कहा जाए कि मौला अली के फर्जंद है तो भी बात सही है, और अगर कहा जाए रसूल अल्लाह के फर्जंद है तो भी बात सही है, अगर कहा जाए हजरत अब्दुल्ला के फर्जंद है तो भी सही है, अगर कहा जाए हजरत अब्दुल तालिब के फर्जंद है ये भी सही है, घूम फिर के बिलाखिर हजरत अब्दुल मुत्तलिब के फर्जंद है, हजरत हाशिम के फर्जंद है, और फिर घूम फिर के जब ऊपर आप चलते चले जाए तो हजरत इस्माइल के फर्जंद है, हजरत इस्माइल के फर्जंद है तो हजरत इब्राहिम के फर्जंद है। तो ये तो है वालिद के जानिब से उनका शजरा। वालदा की जानिब से जो मौजू है वो आम तौर पर शिया दुनिया में इस तरह से डिस्कस नहीं होता। आप अपनी वालदा की जानिब से कि जो हजरत नरजिस खातून, अब उनके नाम में भी डिस्कशन है कि उनका नाम मरियम और सॉरी अपना नरजिस है, और नरजिस जो है दर हकीकत नरगिस का मुअर्रब है। जिस तरह आज इंग्लिश में फ्रेंच वर्ड हैं उर्दू में फारसी के हैं इंग्लिश के हैं, उस जमाने में अरबी में भी फारसी के वर्ड आते थे लेकिन उनका तलफ्फुज़ बदल जाता था। मिसाल के तौर पर लगाम फारसी से आया लेकिन लजाम हो गया, क्या कहने वाँ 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 वाँ। पीरोज फारसी से आया लेकिन फैरोज हो गया, फैरोज हो गया, फेरोज यानी कामयाब, उसकी फारसी हो गई फेरोज, जिसको हम कहते हैं फीरोज लेकिन फारसी में तर्क आ जाएगा फेरोज। नौरोज फारसी में था अरबी में आ गया नए रोज हो गया, बिल्कुल ऐसे ही नरगिस जो है फारसी का था, और उससे पहले अगर चले जाएं तो ये वाला वर्ड जो है आर्यंस में एरिया आर्यंस में था, हिंदी में भी था, क्योंकि आगे चले जाए तो फारसी और हिंदी के बाद वर्ड भी मिल जाते। अरबी में आने के बाद वो हो गया नरजिस। मलिका दर हकीकत उनका नाम भी हो सकता है लेकिन ये रोमन वर्ड नहीं है, ये उनका एक रुतबा बयान कर रहा है कि प्रिंसेस हैं ये। सूसन, सूसन वही फूल है कि जो फ्रेंच वर्ड है,
फारसी में भी था, रोमन में भी था, अरबी में भी था। सूसन वही है जिसको लिली का फूल कहा जाता है, रहाना ये भी फूल कहा जाता है। तो मुमकिन है कि उनका एक नाम जो बयान हुआ है वो मरियम है, और ये इम्कान है क्योंकि वो रोमन एम्पायर के खानदान से थी, तो शायद मरियम हो। अब मैरी जो है, याद रखें कि ये बाद में हुआ है मैरी, असल जो प्रोनाउंसिएशन है वो मरियम है, कि जो अरबी में आके मरियम हो गया। इम्कान है कि उनका नाम शायद मरियम हो। अब ये कहा जाता है कि वो रोम की हैं, तो यहां भी जहन में रहे, रोम से मुराद इटली की नहीं है। वो रोमन एम्पायर अरबी में दो माने जाते हैं, और अगर उसको तकसीम किया जाए तो कहा जा सकता है ईस्टर्न रोम और वेस्टर्न रोम। ईस्टर्न रोम के, वेस्टर्न रोम के लिए रोमन एम्पायर यूज होता था, ईस्टर्न रोम के लिए खुसूसन उनके जमाने में वर्ड यूज होता था बेजेंटाइन एम्पायर। बेजेंटाइन एम्पायर का जो कैपिटल था वो था क्या, कुस्तुंतुनिया, यानी आज का तुर्की, इस्तांबुल या तुर्की, कुस्तुंतुनिया, कॉन्स्टेंटिनोपल। और जो जंग चल रही थी उस जमाने में वो इस इलाके में चल रही थी, वो जंग यहां बगदाद और शाम से इटली नहीं चल रही थी, वो जंग चल रही थी यहां से लेकर टाइब्रिस और इस तुर्की के साहिल तक। तो ज्यादा जो इम्कान, बल्कि 100% जो है वो यही है कि ये रोम की थी, लेकिन रोम से मुराद रोम शर्की यानी बाइजेंटाइन एम्पायर। और क्योंकि ये शहजादी थी, शहजादी से मुराद यानी एक शाही खानदान की थी, इनके दादा जो थे वो आया खुद बादशाह थे फिजिकली, या ये कि ना वो भी हाकिम शहजादे, क्योंकि रॉयल फैमिली के माना कतन ये नहीं होते कि हर आदमी बादशाह ही रहा हो, लेकिन थी रॉयल फैमिली की। दादा का इनका नाम था जोशुआ। लेकिन यहां पर डिस्कशन होता है जिस जमाने का ये वाकया है उस जमाने में बेजेंटाइन एम्पायर जो है वो जोशुआ नहीं थे, वो माइकल थर्ड थे, और माइकल थर्ड उस जमाने में एक जवान आदमी था। एक जमाने में उसमें काफी दिक्कत की थी, पर अभी भी हमारा अकीदा है ये चीजें खुलेंगी आगे आगे, और खुलने के बाद एक ईसाई दुनिया में बहुत बड़ी तादाद इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की ताबे होगी, मुती व फरमा बरदार होगी। वहां पर उस जमाने में हुकूमत थी माइकल थर्ड की, माइकल थर्ड एक जवान आदमी था, बस माइकल थर्ड उनका दादा तो नहीं हो सकता, माइकल थर्ड के बाप होने के भी इम्कान नहीं है क्योंकि उनकी बेटी उतने छोटे छोटे बच्चे थे, फिर वो मार दिया गया। बस ये माइकल थर्ड का कोई चचा वगैरह थे जशुआ, ये उनकी पोती थी, जैसे कि शाही खानदान, जैसे कहा जाता है सऊदी शाही खानदान कितना बड़ा है, हजारों में हर आदमी के लिए कहा जाता है सऊदी शहजादी। मुगल शहजादे कितने थे, बहुत थे, शहजादियां कितनी थी, बहुत थी, कुछ शायर थे, शायराएं थी, एक से एक अदीब थे, अच्छे थे, लेकिन गुमनाम हो गए। तो ये तो उनके वालिद तक की और जमाने की बात हो गई, और इसमें हमने काफी दिक्कत की और माइकल थर्ड से इनका रिलेशन निकालने की बड़ी कोशिश की। याद रखिए चीजें खुलेंगी, टाइम लगेगा इसमें, और जब टाइम आएगा, खास टाइम होगा, उस वक्त चीजें खुलेंगी, ऑटोमेटिकली खुलेंगी। और पूरा ये यूरोप जो है तदरीजन अहले बैत अलैहिस्सलाम के एहतराम के लिए तैयार हो जाएगा। लेकिन जो सबसे अहम चीज है वो यह है कि वो अपने वालिद के जानिब से उनका शजरा पहुंचता है हजरत दाऊद, और हजरत दाऊद से लेकर हजरत याकूब और हजरत इसहाक और हजरत इब्राहिम तक। बस इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम अपनी वालदा, अपने वालिद, सॉरी अपने अपनी दादी, माजरत, अपने दादा की तरफ से, दोनों तरफ से जाके हजरत इब्राहिम तक है, अपनी वालदा की तरफ से उनके वालिद हजरत इब्राहिम तक उनका शजरा जाता है, और उनकी वालदा का जो शजरा है वो बड़ा मुनफरिद है। और हम में से बहुत बड़ी तादाद जो है जब उन लोगों के नाम सुनती है तो समझते हैं कि नहीं इनसे हमारा क्या ताल्लुक। तो इसको मैं बहुत ज्यादा क्लियर करना चाहता हूं क्योंकि मेरा अकीदा नजरिया यही है, लिहाजा इसको मैं हमेशा हर साल मुहर्रम में बयान करता हूं कि आप में से कोई नौजवान मुमकिन है कभी कोई रिसर्च स्कॉलर बने, कभी काम करे, तो उसको ये
चीजें पता होनी चाहिए कि जो एक बहुत बड़ा सफर जो आखिर मैंने कर करके देख देख के बात चीजें नहीं क्लियर होंगी। मिसाल के तौर पर एक जमाने में मैंने बड़ा टाइम लगाया याजूज माजूज पे, आज तक क्लियर नहीं हुआ कि 100% कोई राह निकले ना, कुछ समझ में नहीं आता। उनके वालदा की जानेब से शजरा मिलता है, वो उनका जाता है हजरत ईसा के हवारी तक। उनके हवारी का नाम था, पहले वो बताऊं फिर इंग्लिश में बताऊंगा तो आप लोगों को ज्यादा अच्छा लगेगा। उनके हवारी का नाम था जनाब शमऊन सफा। शमऊन सफा कौन है कि जिनको हम समझते हैं कि हमसे उनका ताल्लुक नहीं है? वो है हजरत साइमन पीटर। सेंट पीटर की नस्ल से हैं, इमाम जमान अलैहिस्सलाम की नानी सेंट पीटर। सेंट पीटर के बारे में हम समझते हैं ये तो हमारे नहीं है, तो ऐसा ही है ना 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 ना, सेंट पीटर हजरत ईसा के वसी हैं। सेंट पीटर हजरत ईसा के बाद पहले ईसाइयों के इमाम होने चाहिए थे कि जिनको हटाकर पॉल्स आ गया। जिस तरह से इस्लाम में रसूल अल्लाह के बाद पहले इमाम मौला अमीरुल मोमिनीन है, ईसाइयत में जनाब हजरत ईसा के पहले खलीफा हजरत सेंट पीटर थे। अब अगर यहां से देखें तो रसूल अल्लाह के भी पहले खलीफा की नस्ल से इमाम जमान, और हजरत ईसा की भी पहले खलीफा की नस्ल से। हजरत ईसा के मुकाबले में अंदर से एक निकला पॉल्स के जिसको सेंट कहते हैं, याद रखें, और वो मुकाबले में आया जनाब शमून सफा के, जनाब हजरत साइमन पीटर के। असल ईसाइयत, असल मसीहियत, असल दीन, असल वारिस है मसीहियत, असल जानशीन है हजरत ईसा, जनाब हजरत साइमन पीटर थे। मुकाबले में कौन आ गया? पॉल्स। पॉल्स कौन आदमी था? याद रखें, ये वो शख्स था कि जो खुद हजरत ईसा के खिलाफ था। हजरत ईसा की कौम के पहले फर्द को डेथ टू स्टोन टू डेथ संसार करके कत्ल करने वाला यही पॉल्स था। पहले शहीद हजरत ईसा की उम्मत के थे जनाब इस्तिफियानूस। जनाब इस्तिफियानूस कौन है? अब आपको इंग्लिश में बताएंगे तो शौक लगेगा, जनाब स्टीफन। अब आप कहेंगे स्टीफन, हाँ स्टीफन। ये हमारे जो मुसलमानों को शौक होता है नए नए नाम रखने का, आपको ताज्जुब होगा ईसाइयों में नए नए नाम नहीं है, जो नाम है वो दीनी है। या आप समझते हैं कि ईसाई बेदीन है? ये मुसलमान बेवकूफ है यूरोप अमेरिका के, कहते हैं जी हमने चर्च खरीद लिया। मैं हमेशा कहता हूं जब चर्च खरीदते हो ना तो ये ना प्रोपोगंडा करोगे जी हमने चर्च खरीद लिया, अगला प्रोपोगंडा ये भी करो, ये भी बताओ कि ये चर्च खरीद के कितना बड़ा चर्च उन्होंने दूसरी जगह लिया है, ये क्यों नहीं बताते? मुतमईन हो चर्च खरीद लिया, ईसाई जो है वो बेदीन हो रहे हैं। नहीं नहीं, वो सबसे बड़ा दुनिया में जो औकाफ का सिलसिला है सबसे बड़ा डोनेशन तो उनका है, आप मुतमईन है। पूरे कैनेडा के शियों का आप औकाफ निकाल के दिखा दें, कितने घर शियों ने मौकूफ किए हैं, दिए हैं किसी को? किसी इमामबार को शियों ने घर दिए? अब आप जाइए किसी भी चर्च से पूछना कितने घर उनको लोग दे दे के गए। उनके यहां दीन इसी तरह से चल रहा है जो उनको पादरियों ने बताया। अब ये जहन में रखें कि एक दिन वो होता है जो पब्लिक में होता है, एक दिन वो होता है जो वहां होता है। पब्लिक दीनदार है, ये गलतफहमी है आप लोगों की, अक्सर लोगों की, कि दीनदार नहीं, वो जो उनको प्रैक्टिस बताइए वो कर रहे हैं, ये बिल्कुल एक अलग मौजू। तो ये वो चीजें हैं कि ईसाइयों का दिल नरम होगा, क्योंकि इमाम जमान अलैहिस्सलाम जब इस्लाह के लिए इंशाअल्लाह ज़हूर फरमाएंगे तो बहुत बड़ी तादाद ईसाइयों की उनके मुतीयों फरमा बरदार हो जाएगी, और इसी वजह से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुबहानहू व तआला ने महफूज रखा है। वो पीछे नमाज पढ़ के इन तमाम लोगों को पीछे ले आएंगे, किसके? इमाम जमान अलैहिस्सलाम के। कल इंशाल्लाह इसी टॉपिक को थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे। अब आज की तारीख में आमतौर पर जो मसाइब बयान होते हैं हजरत मुस्लिम के बयान होते हैं। अब हजरत मुस्लिम के मसाइब जो है वो तफसील से तो बयान नहीं हो सकते, क्योंकि मेरी हमेशा रविश है अगर कोई सुनना चाहे तो इंशाल्लाह ये वाले मसाइब जो ह्यूस्टन की मजलिस में तफसील से बयान करेंगे, क्योंकि हर चीज नहीं हो सकती बयान। हजरत मुस्लिम मौला इमाम हुसैन के सफीर थे और सबसे बुलंद सफीर थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उनके लिए जो जुमलात इरशाद फरमाए उसमें कहा है रजुलुन फकीह। इमाम वक्त फरमा रहे हैं रजुलुन फकीह। इमाम हुसैन के वो सगे चचाजाद भाई भी थे,
और इमाम हुसैन के सगे बहनोई भी थे, जनाब रुकैया बिन दहली के शोहर थे। लिहाजा जब मसाइब बयान होते हैं तो बाज़ दफा हम कन्फ्यूजन को दूर करते हुए चलते हैं कि जब मसाइब बयान हो, जब भी आप सुने कि जब शहादत की खबर आई तो उन्होंने बच्ची को गले लगाया, अपने जानू में बिठाया, प्यार किया, तो बाज़ दफा फौरन जहन में आता है लोगों के कि चचा जात भाई की बेटी तो नामहरम होती है, नामहरम होती है, चचा जात भाई की बेटी नामहरम है, लेकिन वो नामहरम नहीं है, सगी भांजी है, वो सगी भांजी है। बस अगर कहीं मसाइब में सुनेंगे कि सर पे हाथ फेराया, गले से लगाया, सुन भांजी है, सगी भांजी है, वो उनकी महरम है, उनकी बेटी की तरह से। तो जनाब हजरत मुस्लिम बिन अकील सफीर भी हैं, चचाजाद भाई भी हैं और सगे बहनोई भी हैं। इमाम हुसैन के और भी सफीर थे कि उनकी तफसील तो नहीं बयान करते, सिर्फ नाम बयान कर देते हैं और यह भी तवज्जो दिलाते चले कि शहदाए करबला को डिवाइड किया जाता है मुख्तलिफ एतबार से, वो शहदाए करबला जो उसी दिन शहीद हुए, वो शहदाए करबला जो करबला में शहीद हुए, वो शहदाए करबला के जो कूफे में शहीद हुए। इमाम हुसैन के असाब में से कूफे में शहीद हुए कि नहीं हुए? हाँ, हजरत मुस्लिम हुए, हजरत मुस्लिम के साथ और भी कुछ लोग थे, लेकिन इमाम हुसैन की इस तहरीक के जो सबसे पहले शहीद थे वो बसरा में शहीद हुए, जनाब हजरत सुलेमान बिन अबी रजीन। इमाम हुसैन ने अपना एक सफीर भेजा था बसरे की जाने जो थे हजरत सुलेमान बिन अबी रजीन, वो वहां पर पहले शहीद किए गए। जब वो शहीद हो चुके उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद मलून के हाथों, और उसी तरह से शहीद हुए कि बुलंदी से तलवार का वार करके उन्हें उनके जिस्म अथर को नीचे फेंका गया, जब वहां उनको शहीद कर दिया गया, उसके बाद यजीद मलून ने उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को हुक्म दिया कि अब तुम बसरा के गवर्नर होने के साथ साथ कूफे के भी हो। इनको शहीद करके अब वो हबीस चला है कूफे की जानिब, अब शहादत होगी हजरत मुस्लिम इब्ने अकील की। और उन्हीं की शहादत के आसपास दो इमाम हुसैन के और नुमाइंदों की शहादत हुई, एक थे जनाब हजरत अब्दुल्लाह इब्ने यख्तर। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने यख्तर जो है इमाम हुसैन के इतने करीब थे, और क्योंकि एक ही घर में ही एक हफ्ते के फासले से पैदा हुए थे तो इनको कहा जाता था रजीउल हुसैन, ये हुसैन के भाई हैं। और एक थे जनाब हजरत कैस बिन मुसहर सैदाबी असदी, कोई मुजायका नहीं है, मुहर्रम में आप फिल्म देखें सफीर के नाम से जो ईरान ने बनाई है वो इन्हीं के बारे में, ज़ाहिरन उर्दू में डब भी हो चुकी है सफीर के नाम की, वो इन्हीं सफीर के बारे में हजरत कैस बिन मुसहर सैदाबी असदी। इनकी खसूसियत ये थी कि ये इमाम हुसैन की नुसरत के लिए कूफे से चले थे, कि जब उन्हें पता चला था कि मदीने से इमाम निकल चुके थे, मक्के में इमाम के पास आ गए थे, फिर जब हजरत मुस्लिम के पास दोबारा इनको भेजा तो मक्के से इनको कूफे भेजा और ये कूफे में आगे शहीद हुए। तो आज की तारीख में जब मसाइब बयान होते हैं जनाब मुस्लिम इब्ने अकील के, तो हमेशा हमारी कोशिश होती है कि वो असहाबे इमाम हुसैन के जिनका हमारे यहां नाम नहीं लिया जाता, अब 1382 साल के बाद भी उनको हम ना जाने तो अब कब जाने। के बाद दफा बाज लोगों ने कहा भी कि इसका क्या क्या फायदा है, हमने कहा तुम्हें फायदा नहीं हमें फायदा, हल्के हल्के सबको ये नाम याद हो जाएंगे। अगर आज कोई मुसलमान हुआ है उसको आप बताएं हजरत मुस्लिम इब्ने अकील, उसको याद नहीं होगा, आपको याद है, सुनता रहेगा तो उसको भी याद हो जाएगा, आप भी सुनते रहेंगे आपको भी याद हो जाएगा। तो जनाब मुस्लिम इब्ने अकील के जो रजुल फकीह हैं, लेकिन कूफे के बारे में याद रखें कि एक बड़ी तफसीली गुफ्तगू है, कूफे को जितना सादगी से हम लोग ले लेते हैं इतना सादा केस कूफे का नहीं है। कूफे के बारे में कुछ दुश्मनों ने प्रोपेगंडे किए और कुछ हमारे सादे लोग उस प्रोपेगंडे में आ गए। याद रखें कूफा कभी भी शियों का मरकज नहीं था, कूफा खलीफे दुफुम ने आबाद किया था जब उम्मुल मोमिनीन ने, जब रसूल की जौजा ने मौला अमीरुल मोमिनीन के लिए रहना मुश्किल कर दिया तीसरे खलीफा की शहादत के बाद, तो फिर मौला अमीरुल मोमिनीन के खिलाफ जब जंग का सिलसिला शुरू हुआ तो शाम की छावनी क्योंकि करीब थी लिहाजा मौला अमीरुल मोमिनीन को कूफा आना पड़ा, और यही वो कूफा था कि जब मौला अमीरुल मोमिनीन ने तरावी रोकी है की निदाएं बुलंद हो,
तो उस जमाने में भी जब कहा जाता शियान अली, तो याद रखें शियान अली उस जमाने में भी दो थे, एक वो थे कि जो मौला अली की फौज में हैं एज ए हाकिम समझते हुए, एक वो थे कि जो मौला अली की फौज में थे इमाम समझते हुए। फर्क था दोनों में कि जिसको दुश्मन भी मिला देते हैं एक और दोस्त भी मिला देते हैं। एक वो थे कि जो फकत कमांडर समझ रहे थे कि इस वक्त का ये कमांडर है, एक वो थे कि जो पहले से साथ थे और ये जानते थे कि ये खलीफा तो वो बिला फसल है। फर्क था दोनों अफराद में, ना उस वक्त पूरे पूरे मौला अमीरुल मोमिनीन को इमाम मानने वाले थे वहां पर, और जब मौला अमीरुल मोमिनीन शहीद हो गए 40 हिजरी को, तो वाकई करबला हुआ है 61 हिजरी को, तकरीबन 20 साल के बाद। पहली मुहर्रम को, 10 मुहर्रम को पहले साल को ना काउंट करें, 20 साल के बाद। 20 साल ये माविया के हाथ में रहा, और यहां पर मुकाबला की छावनी थी जहां पर 30,000 फौजी थे कि जिनका खाना पीना और जानवरों का खर्चा शाम से आता था। लेकिन क्योंकि दावत दी गई इमाम हुसैन को असहाब की जानिब से, कौन असहाब? हजरत मुसनब इब्ने औसजा। क्यों नहीं जिक्र करते असहाब वाले इनका? जनाब हबीब इब्न मजाहिर, क्यों नहीं जिक्र करते असहाब वाले इनका? ये भी तो सहाबी थे। जनाब सुलेमान बिन सुरत खजाई, कि जिन्होंने इंतकाम इमाम हुसैन के लिए तकरीबन 92 ईयर्स की एज में जंग की, या ले सारात हुसैन का नारा लगाया, तब्बाबीन की फौज की कयादत फरमाई, वो भी तो सहाबी थे। इमाम हुसैन के लिए कूफा जाना जरूरी हो गया था, वजह क्या थी? कि दावत दी जा रही थी कि दीन बर्बाद हो रहा है। एक नबी और इमाम पर जरूरी होता है कि जब दीन खतरे में हो और दावत दी जाए तो लब्बैक कहना है। आज अगर इमाम हुसैन के बारे में यह कहा जाता कि वो कूफे नहीं गए, तो याद रखें आज तारीख लिखती कि कूफा तैयार था इस्लाम की नुसरत के लिए। असहाब बुला रहे थे नवासे रसूल को, लेकिन वो नहीं गए। अगर हुसैन जान दे देते तो ये दीन बच जाता। आज ये एतराजात इमाम हुसैन भी किए जा रहे होते। तो इमाम हुसैन ने अपने सफीर को भेजा, और याद रखें कूफे में जितने तरफदार हो भी गए थे माविया की पॉलिसी की वजह से, क्योंकि चेहरे से नकाब हट गया था लोगों, जो मौला अली के मुखालिफ भी थे कुछ हामी हो गए थे, फिर यजीद की खबासत की वजह से थोड़े और नरम हो गए थे, लेकिन कूफे का एक हाकिम था इब्ने ज़ियाद, कि जिसकी पॉलिसी थी कत्ले आम करो, लाशों को गलियों में घसीटो, चौराहों पर टांग दो, उसकी दहशत थी। उसी दहशत को आगे चलाने के लिए जो जॉन ऑफ यूहन्ना दमिश्की के जो ईसाई था, मुआविया का और यजीद का खास मुशावर था, उसने मशवरा दिया था कि अगर अहले कूफा को कंट्रोल करना है तो इब्ने ज़ियाद के बेटे को बसरा की गवर्नरी के साथ साथ कूफे का गवर्नर बनाओ, क्योंकि उसकी पॉलिसी है कत्ले आम की। अव्वल तो वहां इमाम हुसैन के तरफदार ही कम थे, जो हो भी गए थे तरफदार वो फिर उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के जुल्म का मुकाबला नहीं कर सकते थे। और एक बड़ी तादाद में शियों को गिरफ्तार कर लिया गया था, जिसमें जनाब हुर भी थे और बाकी मौला अमीरुल मोमिनीन के असहाब भी थे। और यही वो जमाना था कि जिसमें हजरत मैसम तम्मार को भी सजा दी गई। हमारे जहन में आता है कि हजरत मैसम तम्मार शायद पहले शहीद हुए होंगे, हजरत मैसम तम्मार की शहादत जो है इन्हीं अय्याम में हुई। अब एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम के लिए जब हालात तारे तैयार हैं तो बहुत सारे लोग तरफदार हो गए, लेकिन जैसे ही कूफे में कदम रखा है उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने, कि जिसके लिए इमाम हुसैन ने फरमाया अला इन दही इब्न दही कद रकजनी बैन इसनतैन बैन सिल्लत व ज़िल्ला, आगा हो जाओ आगा हो जाओ कि इस बलदुज़्ज़िना इब्ने बलदुज़्ज़िना ने मुझे दो कामों के दरमियान मुखय्यर कर दिया है, या मैं तलवार उठाऊं या मैं जलील हो जाऊं, तो जान लो दूर है हमसे जिल्लत। ये जो आज नारा है तमाम दुनिया में शियों का, है हात मिन्ना जिल्ला, इसके क्या माना है? दूर है मिन्ना, यानी हमसे क्या चीज दूर है? जिल्लत। ये जुमला था इमाम हुसैन का। लेकिन जैसे ही उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ने कदम रखा तो बीवियां अपने शोहरों को ले जा रही थी, बेटियां अपने बापों को ले जा रही थी, माएं अपने बेटों को ले जा रही थी, और साथ में शाम से भी फौज आ रही है और नखाबला की फौज भी हमला करने वाली है।
ये वो प्रोपागंडा था कि अच्छे अच्छों के होश उड़ गए, और ये वो प्रोपागंडा था कि उसके बाद हजरत मुस्लिम तन्हा रहे। एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम तन्हा रह गए, एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम कूफे के तारीख कूचों में तन्हा फिर रहे थे, एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम एक दरवाजे पे थक हार के बैठ गए। एक खातून ने दरवाजा खोला, जब दरवाजा खोला तो खातून ने मोहब्बत के साथ, तशफी के साथ, बुजुर्ग खातून थी ये जवान थे, एक बेटे की तरह तशफी आमेज लहजे में कहा कि कूफे के हालात खराब हैं, अपने घर जाओ। इन्होंने फरमाया कि अगर किसी का घर यहां ना हो तो कहां जाए। फरमाया खातून ने, क्या गरीबुल वतन हो? कहा हाँ। कहा कहां से हो? कहा हिजाज से। खातून का दिल धड़कने लगा, कहा हिजाज से कहां? कहा मदीने से। अब खातून तो और बेचैन हुई, कहा मदीने में किस खानदान से? कहा कि मैं बनी हाशिम से। कहा तुम मुस्लिम इब्ने अकील हो? खातून ने अपने घर में बुला लिया, अपने घर में जगह दी। अज्रुकुम अल्लाह। खातून ने बुला लिया, अपने घर में जगह दी, लेकिन एक वक्त आया कि उसके दामाद ने आने के बाद जब महसूस किया, या बेटे ने आने के बाद जब महसूस किया, तो उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को खबर दी फकत इनाम के लिए, उनके लिए खबर दी। अज्रुकुम अल्लाह। एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम ने जब घोड़ों की डाकों की आवाज सुनी तो वो जानते थे कि फातिमा के घर की भी हुरमत पामाल हुई थी। अब उनके लिए गवारा नहीं था कि इस मोमिना के घर की हुरमत पामाल हो। फातिमा के घर का भी मुहासरा हुआ था, दर को जलाया गया था, फौज दाखिल हुई थी। जनाब मुस्लिम ने ये गवारा नहीं किया, तलवार लेके तने तनहा बाहर निकले। एक मुकाबला हुआ, फौज पे फौज आती रही, यहां तक के मकातल में बयान हुआ कि एक आदमी के लिए इतने अफराद, तो कहने वालों ने कहा कि ये आम फर्द नहीं है, ये अली इब्ने अबी तालिब का भतीजा है। गर्ज ये कि एक वक्त आया कि वो वार भी उन पे लगे, तीर भी लगे, भूख और प्यास की शिद्दत कमजोरी आया होने लगी। बाज जगह बयान हुआ कि एक जगह थक के बैठ गए, बाज जगह बयान हुआ कि दीवार से सहारा लिया, या ऊपर से वार हुआ या दीवार के पीछे से वार हुआ, अब संभल ना सके, जमीन पे गिर गए, गिरफ्तार कर लिया गया। एक वक्त आया कि जिस्म से खून बह रहा था, उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के दरबार में ले जाया गया। कहने वालों ने कहा तो जनाब अकील ने फरमाया मेरा अमीर तो हुसैन है, और उसी दूर से एक सलाम किया हुसैन को, अज्रुकुम अल्लाह, और उसके बाद एक वसीयत की कि मेरा कर्ज है जो मेरी तलवार को बेच के, ढाल को बेच के अदा कर देना, और हुसैन को खबर दे देना कि कूफे के हालात बदल चुके हैं। अज्रुकुम अल्लाह। हाँ मोमिनो, एक वक्त आया कि जनाबे मुस्लिम इब्ने अकील के लिए कत्ल का हुक्म सादिर हुआ। यही हुक्म सादिर हुआ था जनाब सुलेमान बिन अबी रज़ीन के लिए, इसी तरह से उन्हें कत्ल किया गया, इसी तरह से जनाब अब्दुल्लाह इब्ने यख्तर को कत्ल किया, इसी तरह से जनाब कैस बिन मुसहर सदावी को कत्ल किया। हाँ मोमिनो, एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम इब्ने अकील को दारुल अमारा की बुलंदी पे ले जाया गया, हाथ बांध दिए गए, एक वार किया, अभी दम भी ना निकला कि जिसमें अथर जमीन पे आया, और अभी पूरी तरह से दम ना निकला कि सर तन से जुदा कर दिया गया, नौ के नेजा पे बुलंद करके गलियों में घुमाया गया, लाशों को, लाश को गली में खींचा गया। अरे किस तरह से मुस्लिम इब्ने अकील को हम तसल्ली दें? हम फकत ये बयान कर सकते हैं कि या जनाब मुस्लिम इब्ने अकील, आपके हाथ बंधे हुए थे, चेहरे के बल जमीन पे गिरे, कल अब्बास के हाथ कलम हो जाएंगे, वो भी चेहरे के बल जमीन से गिरेंगे, आपका सर तन से जुदा हुआ, कल हुसैन का सर भी तन से जुदा होगा, आपका जिस्म अथर गलियों में खींचा गया, कल हुसैन का जिस्म अथर पामाल होगा, आप भी गरीबुल वतन, हुसैन भी गरीब
कुल वतन, लेकिन आपकी मजलूमियत अजीब मजलूमियत है बिला शक, लेकिन अपनी बहनों की चादरों का खौफ नहीं, आपकी निगाहें खैमों की जानिब नहीं थी, आप तो हुसैन की जानिब सलाम करके देख रहे थे, लेकिन जब हुसैन के सीने पे शिवर सवार था, एक हाथ में खंजर था दूसरे में रीशे मुबारक, लेकिन हुसैन की निगाह ज़ैनब के खैमे की जानिब थी, हुसैन ये सोच रहे थे कि यहाँ मेरा सर तन से जुदा होगा, वहां ज़ैनब के खैमे चलेंगे, बीवियों पे ताजियाने पड़ेंगे, तमाचे पड़ेंगे, और यही हुआ कि यहाँ हुसैन का सर तन से जुदा हुआ, वहां शिवर ने निदा दी, एहरुकु बुयूता ज़ालिमीन, इन ज़ालिमों के खैमों को आग लगा दो, इस निदा का बुलंद था कि ताजियाने पड़ने लगे, तमाचे पड़ने लगे और खैमे जलने लगे, बीबियां कभी इस खैमे से निकल के उस खैमे में जाती थी, एक वक्त आया कि सैयद साजिदीन से सवाल किया कि बेटा खैमे जल रहे हैं, खैमों में रहें या बाहर निकल आए, इमाम ने जवाब दिया अलैकुन्ना बिल फरार, बीबियां खैमों से बाहर चादरें छिलने लगी, तमाचे पड़ने लगे, चादरें छिलने लगी, तमाचे पड़ने लगे, ताजियाने पड़ने लगे, निदाएं बुलंद हुई वा मुहम्मदा वा अलिया, मातम हुसैन।